115 kV का ट्रांसफार्मर तैयार हो रहा है दोस्तों, और 3 दिन मिस्त्री लगे हुए हैं। और हमारे जो हार्ड मिस्त्री है बिल्कुल हार्ड सबसे ज़्यादा, आज वो काम करने की स्थिति में लगे हुए हैं। और बिल्कुल नया जॉब तैयार हो गया है, सारा कंप्लीट। हमारे होनहार मिस्त्री लगे हुए हैं सारे। और मेहनत करते हैं होनहार मिस्त्री। अपनी साइड खेचन में जोड़ है। बस बस ठीक है गए? ठीक है। नहीं ठीक ना। अरे ना खा तो यार। ऐसा ही कोर बढ़ेगी। अरे जी हमें रख टमाटर सा। पर खाज पर मुझे पत्ते आ जाएंगे दोनों ये। ले ये खाना प्लेट जरा सबको। ले कौन को जरा। ये बस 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 बस। ये ले बस यहाँ ले। हाँ चल बे टंकी से रखवा लेना नोज, टंकी से रखवा लेते थोड़ा सा। बस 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 बांध देते हैं। ये बांध लो। हाँ बांध दो। लाल कोई बांध नहीं मार दे। कार दे दे। कार दे दे तो। नहीं वायर बोल रहे खामा खामा बाबू लगा के पावर मिस्त्री है। इसका लपेटा मारी बोल ले। पहला लपेटा। अरे तार दे दे बैक वाला लपेटा खड़े। चलो दे लपेटा तो मार दो ना गांव पिटाड़ा वाला दो ना। लपेटा वाला भी निकाला। बात पड़ेगी मारा की। आप तो जीने भर को गंदा देख। अनुज पता तुझे कौन है वो? अनुज सारे बड़े बड़े होनहार मिस्त्री लगे हुए हैं और हम अपनी वीडियो शूट कर रहे हैं। और एक मिस्त्री हमारे बड़े एक्सपीरियंस वाले हैं, बड़ी उम्र होगी ना काम करते करते, उनके आंखों पर चश्मा भी चढ़ गया। एक गत्ता लेगा गत्ता। एक बात तो है वैसे ना तेरे से मारने के बाद तो कुछ करता है बता तेरे का टंकी में तेल भरते हैं दोस्तों। अब ये सारा रिपेयर हो गया, अब इसको कंप्लीट फिट करते हुए
मैं गिरवाओ क्या? आप फिर मशीन लगा दीजिए, ठीक है। ठंडी हो जाने तो पूरी 2 घंटे लगे उसके। हाँ इनको वो पहन के वो पहन के नीचे नीचे लग रहा है, नीचे भी लगाइए। इतना हम लगाओगे यहाँ पे। आराम से बस इसको कट के कर देना है। हाँ तो बढ़िया सही। बढ़िया के नवा आयु इसकी मामा जी ना चल ए आधा तरफ तो धार मुझे आधा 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 पूरा चलो ऑप्शन तो है, ऑप्शन तो है, कुछ खोल के गेट लियो। जोड़ देंगे नहीं 3 ग्राम के पैसे 10 लीटर पर बात हो पूरे की बात हो रही लो तो पूरा। हाँ जा बस ठीक है जा अरे ये तो दे हाँ इधर इसमें अभी तो इसमें 2 घंटे लगे, मशीन की गर्म होगी। ये भी कैसे करो लगी टैंक बढ़िया। तेल गरम कर करके एक और भी लगा दीजिए। लगा लगे जो इधर तब तक पड़ने वाला है अरे वो देख के थोड़ी ज्यादा नहीं के इधर थोड़ा लंबा कर नहीं होती। अब इसकी मशीन गरम कर रहा है दोस्तों, तेल गरम कर दिया है। ये देखिए आप, अरे नहीं जा रहा तेल पूरा उबाल दिया है ऊपर नहीं जा रहा भाई कहां नहीं जा रहा इधर कहां जा रहा और ये इधर थोड़ी छोड़ मशीन इधर गरम खोल करनी है कर बस। इस वाले पता है आज पढ़ने पे लेके जाएगा अम्मा तू एक यार तू मेरा तो बिठवाओगा नहीं इधर रोड में बेड़ा बेड़ा और इसको हीट करने के लिए तार लगा दिया है इसका। ले देख लगा तो कुछ बन गया मीटर लाइए हुआ एम्पेयर देखा कितने ले रहा। ये देखिए दोस्तों शॉर्ट पर लगा दिया है। अनुज हाँ एक काम कर 15-20 दिन और 1 महीना उस पर चला ट्रेनिंग पे कहेंगे शॉर्ट पे चला दिया है यो। सर्वो अब इसका क्वालिटी हो जाएगी, जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद इसकी टैंकिंग करेंगे दोस्तों। ये देखिए तेल भी गर्म हो गया पूरा। तेल में धुएं देखिए कैसे गर्म कर दिया टेम्परेचर से ही। इसका मॉइस्चर था सब निकल मॉइस्चर था जो भी सब निकल गया इसका। हल्का फुल्का मॉइस्चर होता है तेल में।
अब इसकी मशीन भी लगा दिया है सोर्स पे। अभी इसकी मशीन का भी मॉइस्चर है जो गर्म होने के बाद सब निकल जाएगा उड़ के। मैगर बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद इसकी टैंकिंग करेंगे, देखना दोस्तों कंप्लीट। और ये हमारे बिल्कुल बढ़िया काम करते हैं फोरमैन जी हमारे। और ये हमारे छोटे मिस्त्री जी फोरमैन जी बिल्कुल एक नंबर का काम करते हैं सारे। देखिए दोस्तों अब टैंकिंग शुरू कर दिया है इसकी। अब अंदर फिट कर रहे हैं। झटका तो लेती जान कुप्पे तिरछी है ये थोड़ी फीलिंग तिरछी है। ऊपर ऊपर हाथ लगा चैन का लगा ऊपर हाथ, ध्यान लगा ऊपर तो पकड़ चैन। हाँ कौन सा टाइट कहाँ? ठीक सा है। अरे यो कहीं नहीं होगा टाइट, टेप मत दब रहा। ठीक है, ठीक तो जा रहा, पकड़ कर रखो ना, सही तो है, ठीक जा रहा, कोई दिक्कत नहीं, आराम आराम से चलो। पड़ा 5 लीटर 10 लीटर। अरे चल चलता रुको, हल्ली नहीं पड़ेगा पूरी जान तो नीचे गिरा का। अरे गिरा का 10 लीटर भी रुक जा। लोग आगे से मैं बस बस चल बस चल सीधा सीधा वैसे ही कर। रानू जो साइड का था अपनी, चल चल छोड़ नीचे, छोड़ छोड़ से जल्दी चलो चलो। अनुज ऊपर को बाहर का रखने से थोड़ा सा अपनी साइड था। चलो भाई अपनी तरफ से देखो। चलो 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 आनंद और आराम से छोड़, और नीचे छोड़ थोड़ा बस। तू कहीं हाथ लगा? हाँ और कुकर लगाऊंगा। अनुज अनुज उठा के छोड़ नीचे, छोड़ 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 अनुज थाम करा बस, ही होगा ठीक है। रुक जाओ, चलो चलो एक बार छोड़िए, पूरा पूरा छोड़िए, छोड़ो बस बस रुक। साइड 2 नट लगा के देख एक बार कितनी बैठा प्लेट पूरी बैठ गया फिर बिल्कुल या ज्यादा टेप पड़ ले कितना का फैन देख ले एक बार। ठाड़ देता था हल्का सा काट, बड़ा पैन के अंदर है। ठीक है नट ला दो, इनके भी देख ले, 4 नट ला, इनके भी देख ले क्या। अब घंटा बोल्ट लगा रहे हैं और अब जो है बिल्कुल ओके हो गया। और अब जो अब है इसके नट टाइट कर रहे हैं दोस्तों, कंप्लीट हो गया है। अरे तो बहुत गिरा तेल भी। हां वाह अनुज फोरमैन जी, वाह जी वाह, ये देख बिल्कुल 60 नंबर है ना, 1 नंबर बैठेगी। हटिए अरे फोन खा लेना एक बार, किसका यार कमा लेते एक तो ले। हां मोहित का होना है क्या? अरे यार उसका वो बोल रहा कौन? हां नहीं यार गलती कम मैं कहा था लोड लेके देखिएगा ड्रम उठा के पहले। अरे 4 नट लग रहे कर दूंगा निकल रहा है। अरे 4 मिनट तो 10 मिनट वजन था। ये मेरा काम है। अब नट टाइट कर रहा है दोस्तों। ये हमारे बड़े फोरमैन जी थक गए हैं बहुत ज़्यादा आज, थोड़ा वजन भी इनका ज़्यादा है ना, इसलिए थोड़ा सा ये दूर दूर फिरता है, वजन घटाने की कोशिश नहीं करते अपना। भाई नट तो आगे रखे बैठे तो नहीं होता बहुत एक जरूर ले आगे वीडियो में वीडियो चला
देखे दोस्तों, अब कंप्लीट हो गया है, नट टाइट कर रहे हैं। एक एक चीज़ की सारी तसल्ली से चेकिंग कर रहे हैं, नट टाइट करेंगे, फिर ऑयल, फिर टैग, सारा कुछ होगा जी। हाँ तो भैया या तुम तक बोल टाइट करोगे तो 5 मिनट करेंगे, नेट में लेकर जाना। हो गया दोस्तों कंप्लीट, नट कर दिया है सारे टाइट। मैं तो बोलूँ तो फोकस कर दो, ये टाइट कर रहा है। पानी लेना पड़ा है। क्या है यार, एक रहेगा नहीं है, हैं? एक मिनट लिए नट रहा है, मैं कुर्सी ले लूँ। ले अनुज समाइन करियो। हो गया दोस्तों कंप्लीट, और यहाँ से अब तेल नहीं कोई जरूरत नहीं है, बहुत टेम्परेचर आते हैं बता। नहीं नहीं कुछ नहीं है, इसमें साफ है। अरे नहीं कुछ नहीं जरूरत है। देखे दोस्तों तेल फुल करते हैं। वो बंद कर दिया। मुझे कहाँ लगा है, हाँ, कहाँ में भाई? इतना ज़्यादा फर्क नहीं आता। इसको बोल टाइम को मुझे रहता है, सबसे बड़ा मुझे अपने का सेवा है। पता नहीं क्या समझना पड़ा है। मुझे इनका नाम पता लगा, काम बढ़ गया। पर अभी देख अरे भाई उन्होंने direct बंद किया। अरे नहीं करे। फिर से काम काट देंगे, देंगे आलू को खड़ा खड़ा कर आते खिलाएगा, इसमें प्रेशर बनने का दिल करने का।
तो वही पर राम राम मोटा हो गया ना कपड़ा। वो देखे ना जो वो साइड का नट खुल रहा समाया का। मोटा वाली नहीं आ रही है। आता बस रुक रुक। देखे दोस्तों तेल डाल दिया है, अब ये लेवल तक आ गया तेल। अब देखते हैं थोड़ा बहुत और नीचे जाएगा तो ताजा लग रहा है। आगे तो कुछ गेर दबे जाएगा नीचे चले जाएगा। अरे आराम था भाई। खिंडा कहाँ ध्यान दे रहा। अरे कहाँ है? हाँ ढक्कन तो ले बंद। बस भाई रुको रुको रुको। तेल का ले ला गया पूरा। ये देख हालो है ये ये दोस्तों हो गया तेल कंप्लीट। ट्रांसफार्मर तैयार। अब यो लगने के लिए रेडी है। तेल का लेवल पूरा हो गया। देखिए एक काम कर दो। ड्राम लगवाना है। अरे इसमें लगन नहीं हो रहा है। पायों पर चप्पल तो होती खराब। चप्पलों का भर का तेल इधर स्टार है क्या गाड़ी का नंबर तक नहीं। वो नहीं है कोई नहीं। देखिए दोस्तों इसकी टेस्टिंग कर रहे हैं। अरे बल्ब पे तो लगा दे। देखिए दोस्तों ना पकड़िए। चेक कर रहे हैं अभी। कितने हैं? हाँ? ठीक है मुझे करवाया इसमें गरम हो गई। अरे नहीं ठीक है। 281 ये रुक रहा मीटर या 150 बंद कर दे। तेरा सही है 0.3। हाँ 3 नंबर है। सही है। बेचारा लगन देना पाना। दो में सही लगा। सही लगाना तार हटा कर लगा अनुज। अनुज हटा कर लगाना है। अरे मुझे पता चल रहा है। अरे नहीं फेस की सीरीज को बना कर लगाना भाई। बेस बेस पर लगा। फेस फेस पे क्यों न्यूट्रल की 9.9 9.10 पॉइंट हो गया। वर्ल्ड में देखे पेड़ में पूरे फिर इस साइड तक क्यों ले रहा है हल्के में। 304 305 305 हो गया। ठीक है 308 ठीक है 311 ठीक है। सही है।
वो बोलते हैं कि लिखा हो उसमें बोलने का नहीं, कुछ भी बोलता है तेरा काम है। देख रखा हो तो हमने।